अरे दीदी वो मम्मी पूछ रही थी। ओ माय गॉड, दीदी तो ट्रेनिंग ले रही है। आ जाओ बहना, पर्स लेना, लड़ाई हो जाए ना घुमा घुमा के देना। आ जाओ दीदी, आइए पर्स ले जाइए, अपने पति की जान खाइए, उनसे बोलो दिलाइए, नहीं दिलाएं तो मुंह बनाइए, खाना मत पकाइए। हेलो सर। हेलो। हेलो मैम, कैसे हो? बढ़िया। आपका नाम? कन्नू। सर आपका? अभिषेक। सर एक मैम से जस्ट क्वेश्चन है, पूछ सकता हूँ? मैम आपसे एक क्वेश्चन था। हम आप इतने सुंदर लग रहे हो, मतलब मेरे को आप यूनिक से लगे, अच्छे लगे आप मेरे को, आपका ड्रेसअप भी अच्छा था। तो मैम आप भी हकते हो? आपको खाना है? सुनो 500 का छूटा है क्या, देखो तो उसमें। नहीं है भैया, नहीं है। भैया? कौन भैया बे? अरे बाबू तू बहुत सॉरी सॉरी, मेरे को ध्यान मतलब नहीं मोबाइल चलाने में इतना बिजी है, कौन आ रहा है कौन जा रहा है पता नहीं है तेरे को, भैया बोल देगी तू? था। अरे गलती से निकल गया। सूट मेरी बीवी का है, मैं तो साथ जाऊंगा, उसे कोई भी काम है मैं साथ जाऊंगा, उसे कहीं जाना है मैं छोड़ने जाऊंगा, उसे लेने आऊंगा। लोग कहते बीवी के पीछे लगा रहता है, मैं तो लगूंगा, मैं तो ढीठ हूँ, मैं तो ऐसे ही